हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमर और एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल AR ग्रुप में। आज मैं आपको बताऊंगा कि हम ओपनकार्ट किस तरह से डाउनलोड और इंस्टॉल करते हैं। सबसे पहले हम अपने ब्राउज़र पर जाएंगे, सर्च करेंगे ओपनकार्ट डाउनलोड। यहाँ पर जो सबसे पहली लिंक आएगी उसे ओपन करेंगे। तो यहाँ पे जो ओपनकार्ट का लेटेस्ट वर्जन 3.0.2 हम इसे डाउनलोड करेंगे। जैसा कि दोस्तों हमारा ओपनकार्ट डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। हमारा ओपनकार्ट डाउनलोड हो चुका है, मगर जैसा कि दोस्तों हमें ओपनकार्ट इंस्टॉल करने से पहले हमारे सिस्टम में सर्वर का होना ज़रूरी है। अगर आपने अपने सिस्टम में सर्वर डाउनलोड या इंस्टॉल नहीं किया है तो आप मेरे पिछले वीडियो को देखकर डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको बता देता हूं कि हमारी जो ओपनकार्ट की डाउनलोड फाइल है उसे सी ड्राइव में जाएंगे। हमारा सर्वर जहां पे इंस्टॉल है उसके अंदर htdocs नाम का फोल्डर है। उसके अंदर हम न्यू फोल्डर बना के उसे पेस्ट करेंगे। हम इस फोल्डर को हमारे प्रोजेक्ट का नाम दे देते हैं ओपनकार्ट। अब हमारी जो फाइल है डाउनलोड की हमने उसे हम यहाँ पेस्ट कर देते हैं। अब हम इसे इंस्टॉल करेंगे। एक्सट्रैक्ट हियर एंड ओके। जैसा कि दोस्तों हमारी फाइल एक्सट्रैक्ट हो चुकी है, हम इसे यहाँ से डिलीट कर देते हैं और जिस ओपन करके जिसमें अपलोड का फोल्डर है इसका पूरा डेटा इसे कट कर लेते हैं। और हमारा हमने जो फोल्डर क्रिएट किया था उसके अंदर हम इसे पेस्ट कर देंगे। और जो हमारा ये 3.0.2 आया था इसे हम डिलीट कर देते हैं। हमारे ब्राउज़र पर जाएंगे, सर्च करेंगे लोकल मशीन। यहाँ पर हम सबसे पहले डाटाबेस क्रिएट करेंगे। जिस फोल्डर में हमने जिस नाम से रखा है हमारी फाइल को उस नाम से। जैसा कि हमारा डेटाबेस क्रिएट हो चुका है दोस्तों, तो हमारे ब्राउज़र पर सर्च करेंगे लोकल होस्ट। जो हमारे डेटाबेस का नाम है ओपनकार्ट। कंटिन्यू। यहाँ पे फाइल मिसिंग है, अनरीडेबल बता रहा है, इसलिए हम हमारे सी ड्राइव में जो हमने जहाँ पे हमने हमारा डेटा कॉपी किया था वहाँ जाएंगे, रीनेम कर देंगे। सुटेबल हो चुकी है दोस्तों, हम इसे कंटिन्यू करेंगे। इसे MySQL आए रहने देंगे। होस्ट का नाम हमारा लोकल होस्ट, रूट, पासवर्ड इसे हम चेंज नहीं करेंगे, हमारा डेटाबेस का नाम
डाल देते हैं, ओपन कार्ट। पासवर्ड में हमारा पासवर्ड डाल देते हैं, कुछ भी हमारा जीमेल अकाउंट डाल देते हैं। ये हमारा अगर पासवर्ड हम भूल जाते हैं तो उसके लिए रहता है कंटिन्यू। जैसा कि दोस्तों हमारा ओपन कार्ट इंस्टॉल हो चुका है। ये हमारा मेन पेज है और ये हमारा कंट्रोल पैनल है। यहाँ से हम लेआउट डाल सकते हैं, थीम का इंस्टॉलेशन कर सकते हैं, बैनर लगा सकते हैं, कस्टमर के बारे में देख सकते हैं और हमारी वेबसाइट को हम कंट्रोल कर सकते हैं। इसी तरह दोस्तों हम अगर आपको PHP नहीं आता है तो हम ओपन कार्ट में ई-कॉमर्स की अच्छी से अच्छी वेबसाइट बना सकते हैं और ये बहुत ही सिंपल है। थैंक यू दोस्तों। अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें।